जब पाकिस्तानी डॉगी का मालिक इंडिया के दुबले पतले डॉगी को देखता है तो जोर जोर से हंसने लगता है। ये देखकर इंडियन डॉगी का मालिक उदास होकर घर की ओर दौड़ता है और डॉगी को जादुई हड्डियों वाला जूस पिलाता है। फिर डॉगी हर रोज जिम जाकर डंबल से वर्कआउट करता है और कुछ ही दिनों में फौलादी बॉडी बना लेता है और फिर पाकिस्तानी डॉगी को रेसिंग मुकाबले की चुनौती देता है। फिर तेज तर्रार रेस का आगाज होता है और दोनों फुल स्पीड में दौड़ते हैं। ये देख पाकिस्तानी कहते हैं हमारा डॉगी जीतेगा और इंडियन फैंस कहते हैं कि हमारा डॉगी ही जीतेगा। लेकिन दोनों ही एक साथ फिनिश लाइन पार करते हैं तो विनर का फैसला वोटिंग से किया जाएगा। पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाले कमेंट करेंगे और इंडियन डॉगी को जिताने वाले लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें है दम।